दोस्तों आप भी अगर एक यूट्यूबर हो एंड आपको भी साउंड इफेक्ट्स की जरूरत पड़ती है तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक पूरा फ्री पैक देने वाला हूं साउंड इफेक्ट का। उसका लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। अब इसको डाउनलोड कैसे करना है एक बार सुन लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहां से सीधा जाना मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर और वहां पे आपको एक गूगल ड्राइव का लिंक मिलेगा। पहले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना वरना आपको लिंक नहीं मिलेगा क्योंकि चैनल प्राइवेट है। तो वहां से आपको गूगल ड्राइव का लिंक मिलेगा, उस लिंक के थ्रू आप सीधा गूगल ड्राइव पे पहुंच जाओगे। वहां पे अलग अलग प्रकार के फोल्डर बने हुए मिलेंगे आपको, तो उन फोल्डर में से जो साउंड इफेक्ट आपको चाहिए वो डाउनलोड कर लेना, या आप सारे भी डाउनलोड कर सकते हो एंड अपने वीडियो के अंदर यूज कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।